ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਸ ਕਰਕੇ ਤਕਲੀਫ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਦੁੱਖ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਦਿੱਲੀ ਸਿੱਖ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਚੋਣਾਂ ਬਾਰ ਬਾਰ ਰੁਕਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਆ ਸਰਦਾਰ ਪਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਸਰਨਾ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ। ਇਹ ਤੀਸਰਾ ਕੇਸ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਰਟ 'ਚ ਪਾਇਆ ਹੈ ਚੋਣਾਂ ਨੂੰ ਰੁਕਾਉਣ ਵਾਸਤੇ। ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਬਹਾਨੇ ਨਾਲ ਚੋਣਾਂ ਰੁਕਵਾ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਵੋਟਾਂ ਬਣਨੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ। ਉਦੋਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਲਿਖਤੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਕੋਰਟ 'ਚ ਐਫੀਡੇਵਿਟ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੋਟਾਂ ਬਣ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ ਡੀਲਿਮੀਟੇਸ਼ਨ 'ਚ ਹੁਣ ਦੁਬਾਰਾ ਨਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਔਰ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਰਾਈ ਜਾਵੇ। ਪਾਰਟੀ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਸਰਦਾਰ ਹਰਮੀਤ ਸਿੰਘ ਕਾਲਕਾ ਵੱਲੋਂ ਔਰ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਦਿੱਲੀ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਦੇ ਰੂਪ 'ਚ ਐਫੀਡੇਵਿਟ ਦੇ ਕੇ ਅਸੀਂ ਉਦੋਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਰਾਈ। ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਵਿਡ ਦੇ ਬਹਾਨੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇਮੀਜੀਏਟਲੀ ਕੋਰਟ 'ਚ ਰਿਟ ਫਾਈਲ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਤਾਂ ਕਿ ਕੋਰਟ ਉੱਤੇ ਆਰਡਰ ਪਾਸ ਕਰ ਦੇਵੇ ਔਰ ਕੋਰਟ ਨੇ ਉਹ ਫਾਈਲ ਜਿਹੜੀ ਸੀਗੀ ਅਕਤੂਬਰ ਤੱਕ ਜਾਂ ਅਗਸਤ ਦੀ ਡੇਟ ਪਾ ਕੇ ਛੱਡ ਦਿੱਤੀ। ਸਾਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਗਿਆ ਕਿ ਇਹ ਕੋਰਟ ਦੇ ਬਹਾਨੇ ਤੋਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਰੁਕਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਇਮੀਜੀਏਟਲੀ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਕੋਰਟ 'ਚ ਰਿਟ ਫਾਈਲ ਕੀਤੀ। ਉਦੋਂ ਵੀ ਕੋਰਟ ਨੇ ਸਾਡੀ ਰਿਟ 'ਤੇ ਫੈਸਲਾ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਫੈਸਲਾ ਸੁਣਾਇਆ ਕਿ 22 ਅਗਸਤ ਨੂੰ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੋਊਗੀ ਔਰ 25 ਅਗਸਤ ਨੂੰ ਗਿਣਤੀ ਹੋਊਗੀ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੋਊਗਾ ਉਸ ਵੇਲੇ ਸਰਦਾਰ ਸਰਨਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਪਾਈ ਸੀ ਜਿਸ 'ਚੋਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਆ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਰੋ ਰਹੇ ਸੀ ਵੀਡੀਓ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਓ ਜੇ, ਔਰ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਗਿਆ ਸੀ ਉਸ ਦਿਨ ਕਿ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੁਣ ਰੁਕ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਔਰ ਹੁਣ ਨਤੀਜੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਣਗੇ। ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਹੋਸਪਿਟਲ ਦਾ ਕੰਮ ਰੁਕਵਾਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਕੋਰਟ 'ਚ ਕੇਸ ਪਾਇਆ ਔਰ ਉਹਦੇ 'ਚ ਇਹ ਕਿਹਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚਾਹੂੰਗਾ, ਮੈਂ ਵੀਰਾਂ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਕਾਗਜ਼ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਪਹਿਲਾ ਨੰਬਰ 4 ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹੋਗੇ, ਜਸਟਿਸ ਰੇਖਾ ਪੱਲੀ ਜੀ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹਦੀ ਕੱਲ੍ਹ ਕਾਪੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਆ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਦੀ ਲਰਨਡ ਕਾਉਂਸਲ ਫੋਰ ਪਟੀਸ਼ਨਰ ਸਮਿਟ ਦੈਟ ਡਿਸਪਾਈਡ ਦੀ ਪਟੀਸ਼ਨਰ ਰਿਪੀਟਿਡ ਰਿਕੁਐਸਟ ਫੋਰ ਰਿਸਪੋਂਡੈਂਟ ਟੂ ਪਬਲੀਕੇਸ਼ਨ ਐਂਡ ਸਪਲਾਈ ਆਫ ਕਾਪੀ ਆਫ ਆਡੀਟਡ ਰਿਪੋਰਟ ਟੂ ਹਿਮ, ਹੀ ਹੈਜ਼ ਨੋਟ ਰਿਸੀਵ ਨੋ ਰਿਸਪੋਂਸ, ਹੀ ਦੇਅਰਫੋਰ ਕੰਟੈਂਟ ਦੈਟ ਦੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਆਫ ਦੀ ਰਿਸਪੋਂਡੈਂਟ ਨੰਬਰ 1 ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਕਮੇਟੀ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਲਾਈਕਲੀ ਟੂ ਬੀ ਹੈਲਡ ਔਨ 22 August 2021 22/8/2021 ਨੂੰ ਲਾਈਕਲੀ ਮੰਨਦੇ ਪਏ ਸ਼ਾਇਦ ਹੋਣੀ ਨਹੀਂ, ਸ਼ੁੱਡ ਨੋਟ ਬੀ ਹੈਲਡ, ਹੋਣੀ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੀ ਟਿਲ ਦੀ ਆਡੀਟਿਡ ਰਿਪੋਰਟ ਇਨ ਦਿਸ ਰਿਸਪੈਕਟ ਆਫ ਲਾਸਟ 3 ਈਅਰਸ ਆਰ ਪਬਲਿਸ਼ਡ ਇਨ ਨਿਊਜ਼ ਪੇਪਰ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਟੂ ਦੀ ਦਿੱਲੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਕਮੇਟੀ ਐਕਟ। ਬੜੀ ਹੈਰਾਨਗੀ ਦੀ ਗੱਲ ਆ, 12 ਸਾਲ ਤੱਕ ਸਰਦਾਰ ਪਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਸਰਨਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਰਹੇ, ਅੱਜ ਉਹ ਕੇਸ ਪਾ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਜੀ ਅਖਬਾਰ 'ਚ ਆਡਿਟ ਰਿਪੋਰਟ ਨਹੀਂ ਛਪੀ। ਸਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇਣ ਸਰਨਾ ਸਾਹਿਬ 12 ਸਾਲ ਕਿਹੜੀ ਅਖਬਾਰ 'ਚ ਪਾਉਂਦੇ ਰਹੇ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਉਹ ਛਪਵਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਆਡਿਟ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਸਾਰੇ ਮੈਂਬਰਾਂ ਲਈ ਜਨਤਕ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਕਾਪੀ ਦਿੰਦਾ। ਔਰ 2016 ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਰਦਾਰ ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੇ, 17 ਪ੍ਰਧਾਨ ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੇ, 18 ਪ੍ਰਧਾਨ ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੇਲੇ ਦੀ ਆਡਿਟ ਰਿਪੋਰਟਾਂ ਨੂੰ ਛਾਪਣ ਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ ਸਾਨੂੰ, ਔਰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਜੀ ਕਾਪੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ, ਸਾਰੇ ਓਪਨ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਾਪੀ ਆ, ਹਰ ਵਾਰ ਇਹ ਮੈਗਜ਼ੀਨਾਂ ਛਪਦੀ ਆ, ਜਿਹਨੂੰ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਕੇ ਲਵੇ, ਕਿਹਨੇ ਮਨਾ ਕੀਤਾ? ਔਰ ਸਾਰੇ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਦੇ ਕੇ ਭੇਜਾਂਗੇ, ਇੱਥੋਂ ਜਾਓ ਲੈ ਕੇ ਜਾਓ ਔਰ ਸਰਨਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਦਿਖਾਓ। ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਕਮੇਟੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਵਾਰ ਵਾਰ ਚੋਣਾਂ ਜਿਹੜੇ ਲੇਟ ਡਿਲੇ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਚੋਣਾਂ ਮਾਡਲ ਕੋਡ ਆਫ ਕੰਡਕਟ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ, ਆਚਾਰ ਸੰਹਿਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਕੰਮ ਰੁਕਦੇ ਨੇ। ਹੁਣ ਹੋਸਪਿਟਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਸਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੰਮ ਨੂੰ ਰੁਕਵਾ ਦਿੱਤਾ ਇਹ ਕਹਿ ਕੇ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਚੋਣਾਂ ਇਹ ਹੋਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ, ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਓਪਨ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੋਸਪਿਟਲ, ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਪੋਲੀਟੀਕਲੀ ਇਹਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਜਾਊਗਾ, ਸਰਨਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਇਹ ਮੰਨਣਾ ਹੈ। ਔਰ ਚੋਣਾਂ ਖੁਦ ਰੁਕਵਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਔਰ ਅਗਰ ਇਹ ਚੋਣਾਂ ਰੁਕਵਾਉਣਗੇ ਕਦੋਂ ਬਾਅਦ 'ਚ ਚੋਣਾਂ ਹੋਏਗਾ? ਗੁਰੂ ਘਰ ਦਾ ਕੰਮ ਬੰਦ ਰਹੇਗਾ, ਹੋਸਪਿਟਲ ਦਾ ਕੰਮ ਬੰਦ ਰਹੇਗਾ, ਆਪ ਐਡੇ ਹੀ ਹਾਰ ਤੋਂ ਡਰ ਗਏ ਜੇ ਸਰਨਾ ਸਾਹਿਬ, ਅਤੇ ਕੋਰਟ ਨੂੰ ਸਿੱਧਾ ਹੀ ਕਹਿ ਦਿਓ ਭਾਈ ਮੈਂ ਤਾਂ ਚੋਣਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਾਉਣਾ ਹੈਗਾ, ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਮੇਰੀ ਜਿੱਤਣ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ ਮੈਂ ਚੋਣਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਾਉਣਾ, ਨਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿੱਤਣ ਦੀ ਗੱਲ ਬਣੇ ਅਤੇ ਨਾ ਚੋਣਾਂ ਹੋਵੇ। ਇੰਨੇ ਹਾਲਾਤਾਂ ਤੋਂ ਡਰੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਇੰਨੇ ਬੁਖਲਾਹਟ ਅੰਦਰ ਨੇ, ਔਰ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਇੰਨੀਆਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਕਰ ਲਈਆਂ, ਗੰਦ ਪਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਕਰ ਲਈਆਂ, ਬਦਨਾਮ ਕਰਨ ਦੀਆਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਕਰ ਲਈਆਂ, ਜੋ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਿੱਖੀ ਨੂੰ ਬਦਨਾਮ ਕਰਨਾ, ਗੁਰੂ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਕੰਗਾਲ ਕਹਿਣਾ, ਹੋਸਪਿਟਲਾਂ 'ਚ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਨਕਲੀ ਕਹਿਣਾ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਗੁਰੂ ਹਰਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਪਵਿੱਤਰ ਸਥਾਨ 'ਤੇ ਜੋ ਸੰਤ ਬਾਬਾ ਬਚਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਕਾਰ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਉਹਨੂੰ ਝੂਠੀ ਕਾਰ ਸੇਵਾ ਕਹਿਣਾ, ਕਹਿਣਾ ਜੀ ਉੱਥੇ ਹੋ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹੀ ਸੇਵਾ, ਸਾਰੀਆਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਜਦੋਂ ਹੁਣ ਹਾਰ ਦਿਖਦੀ ਆ ਅਤੇ ਕੋਰਟ ਚਲੇ ਗਏ ਔਰ ਕੋਰਟ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਰਤਾਰ ਸਿੰਘ ਵਿੱਕੀ ਚਾਵਲਾ ਜੀ ਵੱਲੋਂ ਕੇਸ ਪਵਾਇਆ ਗਿਆ ਹੈ ਔਰ ਇਹਦੀ 16 ਤਰੀਕ ਦੀ ਅਗਲੀ ਤਰੀਕ ਆ, ਮਤਲਬ ਪਰਸੋਂ ਦੀ, ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਹੋਸਪਿਟਲ ਦਾ ਵੀ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਸੀ ਨੁਕਸਾਨ ਅਸੀਂ ਉਦੋਂ ਵੀ ਬੜੀਆਂ ਬੇਨਤੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਸੀ, ਅੱਜ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਮਾਧਿਅਮ ਤੋਂ ਇੱਕ ਬੇਨਤੀ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਹਾਂ, ਸਰਦਾਰ ਸਰਨਾ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਚੋਣਾਂ ਨੂੰ ਨਾ ਰੁਕਵਾਓ, ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਗੁਰੂ ਘਰਾਂ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਊਗਾ, ਚੋਣਾਂ
संहिता इस तरह लगी रहेगी। जिहड़े रागी ढाडी कीर्तनिया ने उन्हों का बहुत नुकसान हो रहा है, कोविड के परिवारों का नुकसान हो रहा है, हॉस्पिटल ना चलन करके जरूरतमंद सिखां का नुकसान हो रहा है और गुरु घरां के प्रबंधों का नुकसान हो रहा है। तुहाडी हार जित जो भी है तो लोगों ने करनी है और मैनू गुरु तेग बहादुर साहब महाराज जी के चरणों पूर्ण विश्वास आ। असी बड़े विश्वास ने यह गल कह सकते हैं उन्हां दीआं हर पहलां भी जिन्नियां उन्हें कोशिशां कीतियां उह नाकाम होईआं और हुण भी जिस तरह इलैक्शन नूं साडा सिंबल खोण दी पार्टी रद्द कराउण दीआं उन्हां दीआं कुछ जिहां कशाशां नाकाम होईआं सी, इस तरह वह 16 तरीक नूं कोर्ट 'च भी हारनगे ते 25 तरीक दे रिजल्ट अंदर दिल्ली दी संगत दी कचहरी 'च भी हारनगे। हर सूरत अंदर ये इलैक्शन करावांगे और मैं मीडिया के भरावों जिस करके बेनती की आ भरा तुम भी साढ़े परिवार जी साड़ा हिस्सा जी तुम जाके सरना जी ने अपील करो ये काम ना करो बहुत नुकसान हो जूगा। हाँ ऑडिट की रिपोर्ट उन्हें झूठ बोलना देंगे नहीं, इस करके मैं ऑडिट दी रिपोर्ट दी कॉपियां तुहानू ही दे के भेजण लगा। यह दुविधा ना रहे जिहड़ा झूठ बोलते हैं बार बार, मैं ऑडिट की रिपोर्ट दी आ मेरे को कॉपियां आ गई आ, मैं अपने भरावों नूं सारयां नूं जिन्हों जिन्हों ऑडिट की रिपोर्ट चाहीदियां ने और उन्होंने तो मंगियां ने 3 साल दियां, मैं तो भाई 2020 तक दी होईयां भाई ऑडिटां सारियां दे दिंदा है, उन्होंने जाके सरना साहब के हाथ फड़ा दो तो उन्होंने को कौम का गुरु घर का नुकसान ना करो। धन्यवाद। डिलॉयट ने कोई ऑडिट जो उन्होंने मंगिया मैं वो दस रहा है, मैं तुम्हें पढ़ दिना उन्होंने सर मेरे को जो मैं कोर्ट का कागज तो पढ़ दो कागज कोर्ट का ऑर्डर सर गल नहीं मैं जवाब दे सकता, मैं तो कोर्ट का जवाब दे सकता, कोर्ट का ऑर्डर आ पढ़ लो मैं तुम्हें पढ़ दिना है। उन्होंने लिखा है कि उन्होंने ग्रीवेंस यह आ कि 2016, 17, 18, 19 की जी ने इन्होंने अखबार अंदर पब्लिश नहीं कराई। नहीं कोई गल नहीं सुन देने का मैं जवाब देता। दूजी गल उन्होंने ये गल कही आ कि जी ये जो तक पब्लिश नहीं होंदिया उदों तक असी इलैक्शन नहीं करवानी। हुण गल ते आ पब्लिश होना होएगा कि आ तां असी तुहानूं कॉपियां दे रहे हां लै जाओ कित्थे पब्लिश कराईए भाई 16 तरीक ते परसों आ मंडे नूं ते पब्लिश हो नहीं सकदी अज ते पब्लिश ते तां है भी जो लोक के हुणे तुहानूं कॉपियां दे दिंदे तुसीं अपने टीवी ते पा दिओ सब नूं बेनती अपने अपने अखबार छाप दो असीं कहिड़ा कोई मना करदे पए हां भाई गुरु घर दे पैसे लुटाउणा है अगर उन्हां दा परपस आ तां उन्हां दी मर्जी आ पर मैं तो कह रहा लै जाओ कॉपियां जिन्हों जिन्हों चाहिए आ सरना साहब अपने घर रख लैने संभाल के रख लैने फीस शीशे फ्रेम करा के रख लैने होर दसो की चाहिए। धन्यवाद। दूजा मैं थोड़ी एक जानकारी देना चाहना है साढ़े गुरलीनप्रीत सिंह जी बेटे नाल अज बहुत धक्का किया है दिल्ली की सरकार ने फिर एक बार गुरलीन इधर आ जाओ साडा बेटा सरदार गुरलीनप्रीत सिंह जी जिहड़े अज एग्जाम से इन्हां दा DSSSB दा दिल्ली सबॉर्डिनेट सर्विस सिलेक्शन बोर्ड दा अज एग्जाम से इन्हां दा और इन्होंने क्योंकि अमृतधारी साडा भरा है ये ककारा के करके अज इन्हू दिल्ली की सरकार ने एग्जाम नहीं देन दिता। असी पहला भी कोर्ट तो भी ऑर्डर लैके आए थे, कोर्ट ने ऑर्डर किया हो संविधान की धारा के तहत इन्हों राइट आ अपने ककारन रखण का, इनू कल जो एग्जाम वास्ते गया इन्ह अलाउ कर दिता वो भी SSC का एग्जाम सेगा और अज का अज DSSB का सगा और उन्होंने जो इन्हें कहा कि मेरे तुम ककारा तो बिना एग्जाम नहीं दूंगा उस आदमी ने की नाम वह मिस्टर सुरेश कुमार ने बदतमीजी भी की और धक्के मार के उन्होंने बाहर कढ़ दिता और इन्होंने एग्जाम नहीं देन दिता गया। मैं बेनती करना चाहना दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी और मनीष सिसोदिया जी कि तुरंत उस इंपलॉई के खिलाफ कार्रवाई कर और इस बेटे का पेपर जोड़ा इनू री एग्जामिन वास्ते पेपर दिनों अलाउ करवा। असी हाईकोर्ट अंदर कल ही मूव करा मंडे में ही और असी यह यकीनी बनावे कि सरदार गुरलीनप्रीत सिंह जी का एग्जाम जोड़ा है वो हो। पिछली तरीक भी असी कोर्ट की बेटी का जो होते वास्ते भी असी कोर्ट चु जाके ऑर्डर लिया वास्ते भी असी कोर्ट तो ऑर्डर लैके तो एग्जाम करावे पर असी दिल्ली की सरकार में कहना चाहते हैं कि तुरंत ऐसे लोगों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। दिल्ली सरकार ने 2 बार ऑर्डर पास किया है
कि सिखां नूं कोई रोकेगा नहीं एग्जाम देने तो। उसके बावजूद ये जिहड़ा डी एस एस बी जिहड़ा बोर्ड आ ये फिर भी नहीं मानता पिया सरकार नूं इहदे खिलाफ़ कार्रवाई करनी चाहिए। बिल्कुल वह नाम दिता जाऊगा कोर्ट अंदर, कोर्ट में दसिया जाऊगा कि तुहाडी कोर्ट की अवमानना भी आ और किसी के पर्टिकुलर रिलीजन के उत्ते हमला भी आ जी। असं उदों भी कोर्ट च उस केस में लग गए हाँ। साडी नज़र अंदर जानबूझ के किया जा रहा क्योंकि हाई कोर्ट ने ऑर्डर दे चुकया है, दिल्ली की सरकार को ये स्ट्रिक्ट एक्शन लेना पड़ेगा। दिल्ली के मुख्यमंत्री, दिल्ली के शिक्षा मंत्री जब तक उन्होंने लोगों को सस्पेंड नहीं करते नौकरियों तो, जो तक उन्होंने खिलाफ प्रोसीडिंग्स नहीं चलाते डिसमिसल दियां तां तक ये लोग सुधरणगे नहीं, जानबूझ के किया जा रहा है। ना बिल्कुल जी, इतने भी बहुत वड्डा सवाल आ और इहदा तुरंत जवाब अज क्योंकि साढ़े लिए वड्डा असी पोलीटिकल गल्लां च नहीं, साडा चैलेंज साढ़े ये बेटे की एग्जाम साढ़े लिए बहुत वड्डा चैलेंज आ। असी चाहुंदे आ, असी तो अपील करांगे मुख्यमंत्री जी नूं भी, उन्हां दे शिक्षा मंत्री उप मुख्यमंत्री जी नूं भी कि तुरंत इहदे ते संज्ञान लैण और उस इंपलॉई के खिलाफ कार्रवाई करन जिन्हें साढ़े बेटे नूं एग्जाम देण तों रोकिया। अज तीजा असी अज बहुत वधाई दिंदे आ सरदार भुपिंदर सिंह जी सबरवाल जिहड़े कि दो वरा मैंबर रहे ने, इन्हां दे पिता जी 27 साल तक दिल्ली सिख गुरद्वारा मैनेजमेंट कमेटी के मैंबर रहे ने और दिल्ली की एक जानी मानी हस्ती आ जो पिछले दिनों के अंदर सरदार परमजीत सिंह सरना वालों बाला साहब हॉस्पिटल का काम रुकवाया गया और सरदार मनजीत सिंह जी के साहब ने उसका साथ दिता, उसके चलते सबरवाल साहब ने जदों सरदार मनजीत सिंह जी के नूं सवाल पूछा कि तुसी संत बाबा हरबंस सिंह जी महापुरख कार सेवा वालों के कामों के अंदर अड़िके क्यों पा रहे जे, संत बाबा बचन सिंह जी की कार सेवा क्यों रुकवा रहे जे और तुहानूं इहदे ते स्टैंड लैना चाहिए है तो बजाय इस दे कि खिलाफ़ स्टैंड लेंदे इन्हां दे कहण दे उत्ते कि अगर तुसी स्टैंड नहीं लोगे तो मैं मजबूर हो जाऊँगा, मैं उन्हां महापुरखों के चरणों नाल जुड़िया है, मैं सिख भावनावां नाल लोग मैनूं सवाल पुछदे पए ने कि बाला साहब दे हॉस्पिटल का काम रुक गया तुसी चुप क्यों जे, तो मैं बोलण नूं मजबूर हो जाऊँगा। लेकिन उन्होंने कुछ ना इहदा जवाब देण दे देण दी बजाए इहदे ते दोष बदोष लाउणे शुरू कीते और मैं धन्नवाद करदा हां कि जग दी जमीर वाले लोग अज भी बैठे ने सरदार भुपिंदर सिंह सबरवाल जिहड़े कि मैंबर रहे होण दो वार, उन्होंने पिता जी मैंबर रहे होण दिल्ली दे अंदर एक शख्सियत होण और अपने कैंडीडेचर नूं छड के अपनी पार्टी नूं छड के एक सिटिंग कैंडीडेट जिहड़ा है उन्हें ये साथ देना जरूरी समझिया साडा श्रोमणी अकाली दल का, क्योंकि होस्पिटल का रोज जिहड़ा उन्होंने मन के अंदर सीगा और जो होस्पिटल का दर्द साढ़े मन अंदर सीगा इन्हां साडा साथ देना ठीक समझा। और मैं सरदार सबरवाल सिंह जी, सरदार भुपिंदर सिंह जी सबरवाल जी, उन्हां दी सारी समुची टीम आ जिन्हां ने सवेरे बहुत वड्डा प्रोग्राम समागम किया, सारिया इलाकिया नाल खड़िया किया और ये गल का आश्वासन दिता कि 6 दियां 6 जमुना पार दियां सीटां दे उत्ते ये और इन्हां दी सारी टीम काम भी करूगी और घर घर जाके इस गल का प्रचार करनगे कि जो गुरु घर का नुकसान करन दा काम कर रहे हैं सरदार परमजीत सिंह सरना और सरदार मनजीत सिंह जी कुछ साथ दे रहे हैं, ये बहुत ही माड़ा है, मंदभागा है, ये कौम दे नाल एक बहुत वड्डा धरोहा। हाँ विन विन है, जैसे आपने कहा एक विन नहीं है, दो विन है और इसलिए दो विन है क्योंकि सारी पार्टियों ने कोशिश करके देख ली, जो कल तक एक दूसरे को गालियां निकालते थे, एक दूसरे के परिवार को तक को गलत बोलते थे सरना साहब और जीके साहब, आजकल वो एक दूसरे के गले भी मिलते हैं और एक दूसरे को जिताने के लिए उनके इलाके में भी जाते हैं। कल सरना साहब इनके इलाके में पहुंचे हुए थे मनजीत सिंह जी के, जीके भाई की कैंपेन करने के लिए, जबकि हैरानगी की बात यह है कि जिस मनजीत सिंह जीके दे भरा दी कैंपेन कर पहुंचे सके चंद महीने पहला उन्होंने परिवार के बारे बहुत माड़े चंगे बोल बोलते, मैं तो ऐसे अल्फाज बोल नहीं सकता, माफ़ी चाहूँगा। सरना साहब उन्होंने बारे बड़ा माड़ा बोलते थे और सरदार जीके साहब सरना साहब के परिवार और सरना साहब बारे जो कुछ कहते सारे सुनते ही सी, पर हुण मजबूरी नूं देख के दोवें ने एक दूजे नूं जफ्फी पा ली आ और इस हद तक पा ली आ कि शायद ये पहली बार होया होगा कि दो पार्टियां इलैक्शन लड़ रही ने और एक पार्टी के प्रधान सरदार परमजीत सिंह सरना सरदार दूजी पार्टी के प्रधान सरदार जीके साहब के भरा की कंपेन वास्ते वो पहुंचे ने ज
जाके सरदार हरमीत सिंह कालका जी की कॉन्स्टिट्यूएंसी चुनाव होएगा, क्योंकि बड़ी बड़ी शंका सब दे दिला चाहिए कि चुनाव हो रहा है या नहीं। देखो जे तो मैं कोटां वाल देखता तो मैं पता कुछ नहीं, पर जे मैं गुरु तेग बहादुर साहब जी के चरणों वाल वेखदा है तो मैं अटल विश्वास है चुनाव होएगा, हर सूरत अंदर होएगा, कोई ताकत नूं रोक नहीं सकूगा। ठीक है जी, वाइट वे तो देना छोटी।